गाइस आपको पता ही होगा कि हम नीट में प्रीवियस 33 ईयर्स के आए हुए क्वेश्चंस कर रहे हैं। जैसे कि आपको पता है कि हर क्वेश्चन के आगे उसका ईयर लिखा हुआ कि कौन सा किस ईयर में आया हुआ क्वेश्चन है। बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन चैप्टर से हैं, जैसा कि देख सकते हैं 62 नंबर का क्वेश्चन हम देखते हैं। विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज अ स्लिम माउल्ट, मतलब कि आपको बताना है कि इन चारों ऑप्शन में से ABCD में से कौन सा जो है स्लिम माउल्ट है। तो फाइसेरम जो है वो स्लिम माउल्ट है। ऑप्शन नंबर ए इज़ करेक्ट आंसर। ये 2007 का क्वेश्चन हमने कर लिया। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब फॉर मोर वीडियोस। थैंक्स फॉर वॉचिंग।